नमस्कार भाइयों, मैं आपका भाई अंजय चौहान और मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। और बंधु, आज हम लोग बात करेंगे कि हड्डियों से कट कट की आवाज़ आता है तो क्या करें। जैसे हड्डियों से कट कट का आवाज़ आता है, घुटनों से, हाथ पैर से, कमर से, और चलने में, उठने में, बैठने में कट कट करता है, बहुत परेशानी होती है, तो क्या करें। ठीक है, और ये क्यों इस तरह से होता है हम इसको भी समझ लेंगे। तो चलिए बंधु, वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हाथ जोड़कर विनती है बंधु कि आप हमको सर कहना बंद करें। ठीक है, कोई भी भाई हमको सर ना कहें, मित्र कहें, बंधु कहें, सखा कहें, भाई कहें, जो भी कहना कहें, पर सर ना कहें। ठीक है, तो ये आप हाथ जोड़कर विनती है, तो कृपा करके सर कहना बंद कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए बंधु, हड्डियों से कट कट का आवाज़ आता है और आप इससे परेशान हैं और आप इसको ठीक करना चाहते हैं, तो आपको इसके मूल जड़ में जाना होगा और मूल जड़ में जा कर के इसको समझ कर इसका चिकित्सा करना होगा। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं इसके मूल जड़। हड्डियों से कट कट का आवाज़ आने का मतलब है कि आपके शरीर का स्निग्धता, चिकनापन या मज्जा धातु सूख गया है या नष्ट हो गया है। ये लगभग तीनों जो मैंने आप नाम लिया, स्निग्धता, चिकनापन या मज्जा धातु, ये तीनों एक ही चीज़ है। ठीक है, आपको समझने के लिए मैंने इसको 3 नाम से बताया। तो जो आपके शरीर का चिकनाई खत्म हो गया, मज्जा धातु नष्ट हो गया है, ये नष्ट हुआ है वात दोष के प्रकोप के कारण। और वात दोष का प्रकोप हुआ है अधिक वीर्यक्षय से, क्रोध से, रूखा सूखा खाने से, चिंता से, भय से और दुख से। इन कारणों से शरीर में वात दोष का प्रकोप हुआ है और वात दोष का प्रकोप होने से मज्जा धातु नष्ट हो गया है, सूख गया है। ठीक है, तो वात दोष में होता क्या है, वायु और आकाश तत्व, वायु और आकाश तत्व को ही वात दोष कहते हैं। ठीक है, जब शरीर में आपके वात, हवा और आकाश तत्व, ये 2 तत्वों की वृद्धि हो, जैसे कि आप जानते हैं कि 5 तत्व से शरीर बनी है, मिट्टी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। मिट्टी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, 5 तत्वों से शरीर का निर्माण हुआ है। इन 5 तत्वों में से आपके शरीर में 2 तत्वों की अधिकता हो गई। ध्यान दीजिए, 2 तत्वों की अधिकता हुई। कौन से तत्वों के? वायु तत्व और आकाश तत्व, 2 तत्वों की अधिकता हुई। और नष्ट क्या हुए हैं? जल तत्व और मिट्टी तत्व, या फिर जल तत्व। कोई एक भी तत्व नष्ट हो जाए या दोनों नष्ट हो जाए तो आपके शरीर में कट कट का आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जल तत्व स्निग्धता, जो भी शरीर में स्निग्धता देने की ताकत है, वो जल और मिट्टी तत्व, यानी चिपचिपापन। ठीक है, अगर मिट्टी को हम जब तक पानी नहीं डालेंगे तो उसमें चिपचिपापन नहीं आएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमने समझ लिया कि आपके शरीर से मिट्टी तत्व और जल तत्व क्षय हुआ है, नष्ट हुआ है, और आपके शरीर में बढ़ा है वात दोष, यानी हवा तत्व और आकाश तत्व, 2 तत्व बढ़े। तो अब हम क्या करेंगे? ठीक है, इसकी चिकित्सा में, इसकी चिकित्सा कोई एक तो है नहीं, फिर भी हम इस तरह से, इसमें योगासन भी है, रहन का जो व्यवहार है वो भी सुधारना है। ठीक है, तो इस पर भी आप काम करिए। पर जो चिकित्सा है उसमें हम आपको बता देते हैं कि आप इसमें लेंगे घी, क्योंकि घी से चिकनापन शरीर में बढ़ता है। ठीक है, और ब्रह्मचर्य तो आप है ही हैं, ब्रह्मचर्य भी रहना जरूरी है। ब्रह्मचर्य से भी शरीर में चिकनापन बढ़ता है, शरीर के वात दोष का नाश होता है, जैसा मैं कहता हूँ। ठीक है, कहता आया हूँ, तो वात दोष का शमन होता है ब्रह्मचर्य से, और शरीर में मिट्टी तत्व और जल तत्व की वृद्धि होता है ब्रह्मचर्य से। तो ब्रह्मचर्य आप रहिए, आप घी का सेवन करिए। घी का सेवन करेंगे तो शरीर में चिकनापन बढ़ेगा, मज्जा धातु बढ़ेगा। ठीक है, दिमाग भी तेज होगा, और आपके जो कट कट के आवाज़ आते हैं ये भी शांत हो जाएंगे, कट कट का आवाज़ आना। ठीक है, तो आप इस तरह से उपाय करके आप अपने इस कट कट के जो परेशान है कट कट के आवाज़ से, इसको आप शांत कर सकते हैं। ठीक है, अब कुछ भाइयों का प्रश्न ऐसा हो सकता है कि हम तो ब्रह्मचर्य हैं, ब्रह्मचर्य भी हैं, और हमारे जो है कि मुँह से कफ भी आता है, बार बार थूक थूक कर परेशान रहते हैं, और कट कट के आवाज़ भी आते हैं। ठीक है, कुछ भाइयों में इस तरह के भी लक्षण देखने को मिलते हैं। तो बंधु देखिए, इसका मतलब है कि आपके शरीर में रुक्षता और स्निग्धता दोनों एक साथ बढ़ेगी, यानी शरीर में स्निग्धता है पर पेट में चिकनापन है। शरीर में रुक्षता है, यानी शरीर में बाकी जगह घुटने में वात उसका प्रकोप हुआ है, पर पेट में जो है कि आपके शरीर में कफ बढ़ा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ क्या करेंगे कि घी और सौंठ, घी यानी अदरक का सूखा पाउडर,
2 से 3 चुटकी और आधा चम्मच घी, दोनों को मिला करके और आप चाटेंगे सुबह खाली पेट, ठीक है। इसको चाटने के बाद पानी नहीं पीना है, इस बात का ध्यान है। पानी पिएंगे तो ये घी जहर बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह गलती ना करें। सौंठ और अदरक दोनों, सौंठ और घी को मिला करके आप चाटेंगे तो सौंठ जो है ये कफ पर काम कर जाएगा, अदरक जो है कफ पर काम कर जाएगा, और जो चिकनापन है घी का वो घुटने कट पे या हड्डी कट पर काम कर जाएगा, उसका आवाज़ बंद कर देगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि विज्ञान वीडियो आपको समझ में आया होगा, तो और वीडियो अच्छा भी लगा होगा। तो बंधु आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।